الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون صدق الله العظيم درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد آج کے درس میں یہ پارا گیارہواں پارا ہے. سورت وہی چل رہی ہے جو دو تین ہفتوں سے چل رہی تھی, سورہ توبہ. سورہ توبہ میں اللہ پاک نے شروع میں بسم اللہ نازل نہیں فرمائی. وجہ اس کی علماء نے اور مفسرین نے یہ بیان کی ہے کہ اللہ کا غضب اس سورت میں نازل ہوا ہے, لہذا اللہ پاک نے بسم اللہ نازل نہیں فرمائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے بسم اللہ نہیں لکھوائی. یہ امانت داری ہے فرشتوں کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمارے سامنے موجود ہے, کہ اگر اللہ نے وہ بسم اللہ جو دیگر صورتوں کے ساتھ میں لگی ہوئی ہے اس سے سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ شاید ہر صورت کے شروع میں ہونی چاہیے, اتنی صورتوں کے مقابلے میں ایک صورت میں تو ایڈ کی جا سکتی ہے نا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امانت اور دیانت وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ, اللہ کا نبی کبھی کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کہتا. لہذا اس میں قتل و قتال کا ذکر ہے اور منافقت کا ذکر ہے. آج بھی جو آیتیں ہیں خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہی ہیں جو منافق تھے اس دور میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے مختلف قسم کے بیہودے عذر بیان کر رہے تھے غزوہ تبوک میں نہ جانے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کیا جا رہا ہے, یعتذرون الیکم, یہ لوگ آپ کے سامنے نبی مومنین اور آپ سب لوگوں کے سامنے آ کر کے عذر بیان کریں گے. یعنی ایک تو اس وقت عذر بیان کیا تھا جس وقت جانے کا وقت تھا, اور ایک وقت وہ ہے کہ جب آپ غزوے سے فارغ ہو کر کے آئیں گے اور انہیں جب معلوم ہوگا کہ ملک شام اور قیصر روم اور ان کی فوج سب کے سب تباہ اور برباد ہو گئے, یعنی وہ آئے نہیں مقابلے میں اور آپ فتح یاب ہو کر کے آئے ہیں, تو یہ ایک بار پھر آپ کے پاس آئیں گے, صفائی پیش کریں گے. اللہ فرماتا ہے اعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم, جیسے ہی آپ واپس جائیں گے مدینہ المنورہ یا آپ کے پاس پھر عذر لے کر کے آئیں گے. لیکن آپ ایک بات سمجھ لیں, ان کے عذر سب کے سب جھوٹے ہیں, جھوٹ پر مبنی ہیں. قل لا تعتذروا, اللہ فرماتا ہے اے نبی آپ کو یہ کہنا ہے کہ ہمیں اب آپ کے عذر سننے کے لیے کوئی گنجائش باقی نہیں. اللہ کے دین کی خاطر اعلان لگایا گیا, نفیر عام ہوئی, سب کو نکلنا ہے, آپ نہیں گئے. ایک قسم وہ تھی پچھلے ہفتے میں نے عرض کیا تھا, جو بیٹھے رہے تھے قائدین میں شامل تھے وہ نکل کر کے ہی نہیں آئے. کچھ نے تو عذر بیان کر دیا, ہم اس لیے نہیں جا سکتے کیونکہ ماں بیمار ہے, ابا بیمار ہیں, اور مجھے یہ تقاضا ہے, میری بیوی کو یہ تقاضا ہے. ایک قوم وہ تھی منافقوں کی جو گھر سے ہی نہیں آئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹے منہ بھی آ کر نہیں کہا کہ ہمیں عذر ہے. انہوں نے تو یہ سمجھ لیا کیا کر پائیں گے, ہم تو نہیں جا رہے, لہذا جب نمٹ کر کے آ جائیں گے. اور یہ لوگ یقینی تھا ان کے لیے کہ یہ ہار کے ہی آئیں گے,
लाखों का मजमा है उधर कैसर रूम के पास और शाम के ईसाइयों के पास, ये हार कर ही आएंगे। उन्हें इतना यकीन था कि वो घर में से आए ही नहीं, क्या जरूरत है। अब वही लोग दोबारा आए जब उन्होंने देखा कि ये तो जीत करके आ गए। अब जाहिर सी बात है मदीनतुल मुनव्वरा में रहना है, अबू बकर उमर रजी अल्लाह अनहुमा के सामने अगर आना है और अब्दुर्रहमान बिन औफ के सामने अगर आना है तो उनके लिए कोई ना कोई उजर बहाने तो होने चाहिए। यानी उन्हें जरूरी लगा कि अब हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर के मना लें। अल्लाह फरमाता है, इनसे फरमाइए कुल ला तअतज़िरू, कोई उजर नहीं, लन नुमिन लकुम, हम आप पर कोई यकीन नहीं लाएंगे, आप झूठे हो, जितनी बातें भी बनाओगे सब बनावटी होंगी। कद नब्बअनल्लाहु मिन अखबारिकुम, अल्लाह फरमाता है अल्लाह ने हमें जो है मुतनब्बे किया उनकी बातों पर, उनकी खबरों पर, यानी वो जो कहेंगे वो सब का सब झूठ होगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को एक बात और बताई, अगर ये ज़्यादा पैर पड़ जाएं, नहीं जी माफ़ कर ही दीजिए, कर ही दीजिए, कर ही दीजिए। एक आदमी होता है ना कि वो चापलूस किस्म का होता है, दिल में उसके कुछ और होता है, आपकी चापलूसी इसलिए करता है ताकि उसका मकसद हल हो जाए। तो ऐसे किस्म के लोग भी आएंगे कि आपको कहेंगे बस माफ कर दीजिए, अब तो मुसलमान हम पक्के हो गए, पहले तो हमारे दिल में शक था। अल्लाह फरमाता है उनसे आपको ये कहना है वसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु, चलो ठीक है देख लेंगे आगे तुम्हारा अमल, तुम्हारा अल्लाह भी देखेगा और तुम्हारा रसूल भी देखेगा। अगर तुम वाकईतन अपने दावे में सच्चे हो तो इसका मतलब ये है कि अब जो गलती हुई दोबारा नहीं होगी। भाई अगर आप ये कह रहे हो कि हमने माफी मांग ली है और हम सही हो गए तो इसका मतलब आइंदा आपसे ये गलती नहीं होनी चाहिए, कोई अमल में गलती नहीं होनी चाहिए। अल्लाह कहता है चलो इनसे कह दो कि अभी तो बहुत जिंदगी बाकी है, अल्लाह भी देखेगा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तुम्हारे अमलकुम तुम्हारे काम को देखेंगे। ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده, अब अल्लाह फरमाता है कि अभी भी अगर तुम्हारे दिलों में ये बैठा हुआ है कि हम अगर अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा को चिकनी चुपड़ी बातों से मना लेंगे और हम बच जाएंगे तो सुनो अब तो बच जाओगे लेकिन कब्र में जब जाओगे तो अल्लाह से कुछ ना छुपा सकोगे। सबको आप बेवकूफ बना सकते हो, आज भी ऐलान है हमारे और आपके लिए। नमाज के लिए बेचारा मुबल्लिग जा रहा है कि आइए भाई नमाज पढ़ लीजिए, आप भाई गंदा हूं नापाक हूं, मुसलमान है लाना थे तेरे ऊपर, मुसलमान होकर के तू ये कह रहा है कि मैं गंदा हूं, कैसा मुसलमान है तू, रूए जमीन पर चल रहा है और तुझे इस्तंजा करना नहीं आता है, तुझमें और जानवर में कोई फर्क ही नहीं है, जानवर को पता नहीं है पलीद होने के बाद गुसल करना है, उसे पता नहीं है खड़े होकर पेशाब करना है या बैठ के पेशाब करना है, तू तो अल्लाह की सबसे अशरम मखलूक है और तुझे पता नहीं है। अल्लाह अल्लाह पर ईमान तू रखता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान तू रखता है और तेरे जबान उस वक्त कट क्यों नहीं गई जब तूने ये कहा कि मैं कल से नापाक हूं और परसों से नापाक हूं। हो सकता है कुछ लम्हे के लिए आदमी नापाक हो, किसी काम में मसरूफ हो गया, घंटा दो घंटा, यानी फुकहा ने लिखा है कि अगर कोई इंसान नापाक है, मर्द है या औरत है, हम बिस्तरी के बाद या किसी और अमल के बाद, तो बस इतनी गुंजाइश है कि अगली नमाज के वक्त के आने से पहले गुस्ल कर ले और पाक हो जाए। अगर नमाज का वक्त चला गया तो अल्लाह के आजाब से उसे कोई बचा नहीं सकेगा। अब अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इनसे कहो कि तुम मुझे हो सकता है समझा लो लेकिन तुम्हें एक ऐसी जात के पास जाना है लौट करके, आलिमिल गैब व शहादा, जो तुम्हारे गैब को भी जानती है तुम्हारे मौजूद को भी जानती है। उसे कैसे कहोगे कि मैं ये था, मेरे घुटने में तकलीफ थी, मैं नमाज पढ़ने नहीं आया, मैंने जकात इसलिए नहीं दी, क्यों, इसलिए कि बैंक से पैसे नहीं निकले, मैनेजर घर गया हुआ था और फला आदमी फला जगह पर था, मेरे पैसे फंसे हुए थे, हालांकि गड्डियां घर में रखी हुई हैं। लोगों को ये समझा रहा है मैं मकरूज हूं, सबको समझा दो, अल्लाह को नहीं समझा सकते आप, अल्लाह तुम्हारे गायब को भी जानता है और
हाजिर को भी जानता है। अल्लाह फरमाता है फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, फिर अल्लाह तबारक व तआला कब्र में और हश्र में तुम्हें मुतनब्बे करेगा, तुम्हें बतलाएगा उन तमाम करतूतों को जो तुम करते थे। कर लो आज जितना तुम्हें बुरा काम करना है, जितना अल्लाह को नाराज करना है, लेकिन अल्लाह बताएगा एक दिन सयहलिफूना बिल्लाहि लकुम इदन क़लबतुम इलैहिम। अल्लाह ने एक बार फिर अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि एक बार और समझ लो आप, ये लोग जो मैं हम कह रहे हैं कि उज्र लेकर के आएंगे आपके पास, ये कसमें भी खाएंगे। अल्लाह की कसम, खुदा की कसम, ए अल्लाह के नबी बड़े सच्चे हैं हम, सच्ची तौबा की है, अब कुछ नहीं होगा। ये झूठे लोग जो होते हैं इन्हें कसम का कोई तसव्वुर इनके नज़दीक अहमियत वाला है ही नहीं। मेरे अपने इल्म के नाकिस इल्म के मुताबिक जो सबसे बड़ा झूठा होता है वो सबसे ज़्यादा कसमें खाता है। और आपको इसका अजाब बताऊं मैं आपको, जो लोग दुकानदार हैं मार्केट वाले हैं उन्हें समझना चाहिए इस बात को, तुम्हारे नज़दीक अल्लाह के लफ्ज़ अल्लाह की कीमत सिर्फ इतनी है कि आप 2-400 रुपये, 2-4 हज़ार रुपये, 2-4 लाख रुपये के लिए तुम अपने अल्लाह के नाम के आगे झूठ लगा रहे हैं। कैसे मुसलमानों, गैरत है तुम्हारे अंदर? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस है, फरमाया कि बिस्मिल्लाह, जिसमें अल्लाह का नाम है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक पल्ले में रख दो और दूसरे पल्ले में तराजू के 7 आसमान और ज़मीन रख दो। अल्लाह का नाम इतना भारी है कि वो बिस्मिल्लाह वाला पल्ला नीचे होगा, 7 ज़मीन और आसमान वाला पल्ला उछल करके कूद जाएगा। अल्लाह का नाम इतना भारी है और तुमने 100 रुपये कस्टमर से कमाने के लिए अल्लाह की कसम इतने का ही पड़ा है। कभी जमीर से पूछना अपने और ईमान से पूछ करके देखना कि मेरे रब का नाम इतना सस्ता हो गया, मैं अपनी झूठी बात को सच करने के लिए अपने रब को आगे बढ़ा दूं और झूठ बोल दूं। ये काम किसका है? मुनाफिकों का काम है जो अल्लाह के नाम को बेच करके रोजी कमाते हैं। सयहलिफूना बिल्लाहि लकुम, ए नबीन करीब ये लोग आपके पास आकर अल्लाह की कसम खाएंगे। इदन क़लबतुम इलैहिम, जब तुम इनके तरफ लौट करके जाओगे, लितुअरिदु अनहुम, ताकि आप उनसे दरगुजर कर दें। आपसे वो इसलिए झूठ बोलेंगे, कसमें खाएंगे, ताकि आप उनके उजर को कबूल करें और कह दें कि चलो ठीक है, बाद में देख लेंगे, कोई परेशानी नहीं है, तकलीफ में मत हो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल रहमतुल लिल आलमीन था, ये आपसे उम्मीद करके आएंगे और आप इन्हें माफ कर दें। फअरिदु अनहुम, ए नबी आप इनसे दरगुजर कर दीजिए और छोड़ दीजिए, कह दीजिए चलो ठीक है जाओ। लेकिन इसलिए नहीं कि हमने आपका उजर कबूल कर लिया, इनसे तगाफुल इसलिए करें क्योंकि अगर आपने इन्हें छेड़ा तो ये नापाकी और फैलाएंगे, आपके दुश्मन हो जाएंगे, मुसलमानों के दुश्मन हो जाएंगे, अलल ऐलान ये मुसलमानों के बगावत करेंगे। इसलिए इन्नहुम रिजसुन, ये नापाक हैं और नापाकी से क्या होता है, बचा जाता है या उसमें कूदा जाता है, बताइए साहब, नापाकी से बचा जाता है। अल्लाह फरमाता है इन मुनाफिकों से बचो, इनके एहतराम की वजह से नहीं, इन्हें दरगुजर करो इनकी इज्जत की वजह से नहीं, बल्कि ये नापाकी है और नापाकी से हर एक पाक इंसान बच कर के चलता है, तो नापाक समझ करके आप इनसे दरगुजर कर दीजिए। तो झूठी कसमें खाने वालों को क्या कहा? नापाक, पलीद, पाखाना, जो लोग अल्लाह की झूठी कसमें खाते। वमाहुम जहन्नम, और अल्लाह फरमाता है इन तमाम मुनाफिकों का ठिकाना जहन्नम है। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून, अल्लाह फरमाता है मैंने जो इन्हें जहन्नम दी है और इन पर यह अजाब की वही सुनाई है, खुशी में नहीं सुनाई। अल्लाह नहीं चाहता मेरे बंदे जहन्नम में जलें। अल्लाह के बल्कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जो मशहूर वाकया है कि अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि मिट्टी के बर्तन बनाओ और वो बनाते चले गए, 6 महीने 7 महीने तक बनाए और आखिर में आकर के अल्लाह ताला ने फरमाया चलो तोड़ दो सबको एक दफा। ए अल्लाह बड़ी टाइम लगा है, बड़ी मेहनत लगी है, एक दफा में तोड़ दो। अल्लाह ताला ने सबक दिया, तेरे अपने हाथ से बनाया हुआ था ना, इसलिए तोड़ने में तुझे तकलीफ हो रही है। वो बंदे जिनके लिए तुम बद्दुआएं कर रहे हो वो मेरी मखलूक है, उन्हें तबाह करते वक्त मेरी जो रहमत है
उसे भी धचका लगता है। अल्लाह किसी अपने बंदे को जहन्नम में डालना नहीं चाहता, इल्ला ये के बंदा ही अल्लाह का मुखालिफ हो जाए अपने आमाल और किरदार की वजह से, तो अल्लाह फरमाता है ये इल्ज़ाम मेरे ऊपर नहीं आना चाहिए कि मावाहुन जहन्नम, जो मैंने ठिकाना जहन्नम बनाया है, जजाम बिमा कानू यक्सिबून, ये तुम्हारे हाथों की करतूत है, जो तुमने किया उसी का बदला तुम्हें मिला। अब अल्लाह आगे फरमाता है यहलिफून लकुम लितरदौ अनहुम, अच्छा ये चापलूसी करेंगे आपकी, दोबारा अल्लाह ने जिक्र किया और इनका मकसद ये होगा लितरदौ, अल्लाह फरमाता है ये चाहते हैं कि आप इनसे राजी हो जाएं, और कौन राजी हो जाए, और मोमिनीन राजी हो जाएं, यानी उन्हें डर इस बात से, अभी भी कब्र और अल्लाह से डर नहीं लग रहा था उन्हें, उन्हें डर लग रहा था उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की तलवार से, उन्हें डर लगा रहा था सहाबा के ताकत से कि मदीनतुल मुनव्वरा में तो सब यही है, और धीरे धीरे करके जो हमारी गैंग के थे वो सब मुसलमान होते चले जा रहे हैं। अब मसला ये है कि अगर किसी एक ने भी हमें पकड़ लिया तो इनकी इतनी बड़ी जमात है, एक एक थप्पड़ भी मारेंगे ये तो आदमी वैसे ही दो चार मिनट में ढेर हो जाएगा। और सहाबा में ताकत थी, ईमान की ताकत थी, जिस काम पर लग जाए वो जब तक उसे पूरा नहीं करते पीछे लौट करके आने का सवाल ही नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को शाम भेजा, किसी को तबलीग के लिए चीन रवाना किया, किसी को हिंदुस्तान की तरफ रवाना किया, सहाबा इकराम रदियल्लाहु अन्हुम ने चूं तक की नहीं की, अल्लाह और उसका रसूल राजी हो जाए हम उस पर सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार। हम तक तीन ऐसे ही थोड़ी ना पहुंचा है, इतने आसानी से कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लिया और उसके बाद तीन चार साल के हुए अब्बा ने कहा अम्मा ने कहा बेटा बिस्मिल्लाह तो कर लो, मदरसे में भेज दिया, मदरसे में जाकर कुरान पढ़ लिया, उस्ताद ने दो चार छड़ियां मारी, फिर उसके बाद उस्ताद के ऊपर ही सीधा हो गया। उन अंग्रेजों से जाकर के पूछो, उन नौ मुस्लिमों से जाकर के पूछो जो कई साल की रिसर्च के बाद अल्लाह ने उन्हें ईमान दिया, और उन गैर मुस्लिमों से पूछो जो मुसलमान हुए अपने खानदान से मुखालफत मोल ले रहे हैं, अपनी बस्ती से मुखालफत मोल ले रहे हैं, अपनी आइडेंटिटी उन्हें बदलवानी पड़ रही है, कहीं उन्हें देशद्रोही के हाँ कहा जा रहा है, कहते सब तैयार हैं जो चाहो वो कर लो, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन पकड़ लिया अब नहीं छोड़ेंगे, हमें तो फ्री में मिल गया सब कुछ फ्री में है, इसलिए कदर नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ये आपके पास समझाते हुए आएंगे और इतनी चापलूसी करेंगे और इतना मक्खन लगाएंगे लितरदौ अनहुम, ताकि आप उनसे राजी हो जाएं। अल्लाह फरमाता है फइन तरदौ अनहुम, अगर आप उनसे राजी भी हो जाएं, क्योंकि हमने आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाया है, उसका तकाजा है कि गैर भी आ जाए तो नबी को प्यार आ जाता है। कई वाकयात हदीस में है, काफिरों का लश्कर आया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करने, मस्जिद नबवी में आका अलैहिस्सलाम की मजलिस लगी हुई है, एक को पेशाब लगा, ऊंट बांधा उसने और मस्जिद नबवी की जमीन कच्ची थी और वहीं खड़े होकर के चालू हो गया। हजरत उमर फारूक दीगर सहाबा इकराम मौजूद थे, फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो तो ये जानवर क्या कर रहा है, उठ करके गए जरा इसका काम तमाम कर दे, कर क्या रहा है, अल्लाह के घर को नापाक कर रहा है। आप सल्लम ने रोक दिया, नहीं आगे नहीं जाना, अभी वो मुसलमान नहीं है, उसे नहीं पता अल्लाह का घर क्या होता है। फरमाया कि अगर बीच में रोक दिया तो उसके बदन को तकलीफ हो जाएगी, क्योंकि दौरान पेशाब, अगर पेशाब रुक जाए तो बॉडी का एक निज़ाम है अल्लाह की तरफ से कि बॉडी के अंदर कुछ ना कुछ नुकसान पैदा हो सकते हैं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत तो ये थी, गैर मुस्लिम है मेरे घर की तोहीन कर रहा है, रुक जाओ, ईमान आ जाएगा तो इसकी समझ में सब कुछ आ जाएगा। रहमत थी, इस रहमत की बुनियाद पर हो सकता है नबी आप राजी हो जाएं, लेकिन फइन तरदौ अनहुम, अगर आप उनसे राजी हो गए, फइन्नल्लाह ला यरदा अनिल कौमिल फासिकीन, लेकिन अल्लाह राजी नहीं होगा। आप राजी हो जाइए, मुसलमान उनकी बातों में आकर राजी हो जाएं, लेकिन अल्लाह इन मुनाफिकों से राजी नहीं होगा, इसलिए कि ये दीन का मजाक उड़ा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला बड़े सख्त अल्फाज में उन लोगों को उनके ज़रिए से हमें और आपको समझाया है, देखो ऐसा ना करो, क्योंकि अल्लाह का दीन किसी का मोहताज नहीं है। अगर आप ये समझ रहे हैं मेरी वजह से मस्जिद आबाद हो रही है,
अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया, तुम नहीं करोगे, एक ऐसी कौम लाऊंगा जो गैर मुस्लिम से मुसलमान होगी और उसके बाद मस्जिदों में आकर के इतने सजदे करेंगे, इतने सजदे करेंगे, अल्लाह उनसे राजी हो जाएगा और वो अल्लाह से राजी हो जाएगा। मस्जिद खाली है, मार्बल लगाने के लिए मस्जिद बनाई है, कालीन इसलिए डाली है ताकि शो आ जाए, हजारों का मजमा यहां पर मस्जिदों के आसपास इर्द गिर्द जमा है, लेकिन किसी को तौफीक नहीं हो रही कि अल्लाह के घर में आ जाए, किसी को तौफीक नहीं हो रही कि अल्लाह के कानून के मुताबिक तिजारत कर ले, किसी को तौफीक नहीं हो रही अल्लाह के कानून के मुताबिक जिंदगी को अपनी ढाल ले। अब अल्लाह तबारक व तआला ने आगे इरशाद फरमाया, जो देहात में रहने वाले लोग हैं, गांव में रहने वाले लोग हैं, हम और आपके लिए बड़ी खतरनाक आयत है, ये सुनना चाहेंगे आप इसे? बड़ा दिल थाम करके रोकना पड़ेगा, ये बहुत ही टाइट और बड़ी सख्त आयत है गांव के लोगों के लिए। الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلم حدود ما أنزل الله على رسوله। الأعراب, الأعراب कहा जाता है देहात में और गांव में रहने वालों को, अरबी कहते हैं, जो लोग अरबी में थोड़ी बहुत जानते हैं उन्हें मालूम होगा, जिन्हें बद्दू कहा जाता है अराबी कहा जाता है, अराबी देहात में और गांव में रहने वालों को कहा जाता है। अल्लाह फरमाता है ये जो देहाती लोग होते हैं अगर ये कुफर पर आ जाएं तो बड़े टाइट होते हैं, अशद्द कुफरा, इनका कुफर शहर के काफिरों के मुकाबले सख्त होता है। अल्लाह फरमाता है वनिफाकन, और मुनाफकत होगी तो गांव के मुनाफिक का और शहर के मुनाफिक में फर्क होगा, गांव का मुनाफिक निफाक में शहर के मुकाबले बहुत ज्यादा सख्त होगा। अच्छा, वह अजदर अल्लाह यालमू, और वो इस लायक है कि वो नहीं जानता है उन कानून को जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल किए हैं। यानी अल्लाह फरमाता है कि ये जो इतना सख्ती है मिजाज में, अल्लाह ये कहना चाहता है गांव के आदमी का दिल सख्त होता है। अच्छा, अभी तो निफाक और कुफर के लिए बयान किया है, तारीफ भी आगे आ रही है, ज्यादा परेशान ना हो, तारीफ भी आगे आ रही है। अल्लाह फरमाता है कि इनके दिल सख्त होते हैं, ये माल खर्च करना नहीं चाहते हैं, ये हर मामले में बड़े सख्त हैं। अल्लाह फरमाता है सख्ती मुझे पसंद नहीं है, न माल खर्च करेंगे न वक्त खर्च करेंगे, जो कह दिया वो कह दिया, बात खत्म, नहीं चलेगा। आप अपनी खसाबी अपनी जेब में रखिए, अल्लाह को आपकी खसाबी की जरूरत नहीं है। अल्लाह फरमाता है आगे देखिए, वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह बहुत जानने वाला और हिकमत वाला है, और अल्लाह जो कह रहा है वो उसके इल्म में, मतलब अलीम की सिफत जो अल्लाह लेकर के आया कि ऐसे ही नहीं है कि बस यूं ही बगैर समझे कह दिया, अल्लाह हमारा खालिक है, इसलिए अल्लाह कह रहा मैं अलीम हूं, जो कह रहा हूं उसका इल्म मुझे है, बनाते वक्त मुझे इल्म है, हकीम, और इस बात में हिकमत भी है ताकि लोगों को जब पता चलेगा भाई हमारा दिल सख्त है तो नरम करने की कोशिश करेंगे नहीं करेंगे। आगे आयत में फरमाया वमिन अल अअराबी मन यत्तखिदु मा युनफिकु मगरमा, अल्लाह फरमाता है माली एतबार से सख्ती गिना रहा है, इनसे कहो जकात दे दो, अरे जकात औकात कहां है, या तो खाने के ठिकाने नहीं है, गांव का आदमी जकात नहीं निकालता, इल्ला माशाल्लाह, उनका उनका जिक्र आगे आ रहा है। जकात के लिए कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास 1 करोड़ रुपए हो तो आप जकात निकालेंगे, आपके पास अगर तकरीबन आज के एतबार से 52.5 तोले मुश्किल से 30-32 हजार रुपए की आएगी, 32 हजार रुपए अकाउंट में, लाखों रुपए पड़े बेटे ने डाले सऊदी से और पड़े हुए हैं वो सालों से, यूं कह रहा है बोले लड़की की शादी करूंगा अगले साल, हज पे जाऊंगा, उन सब अमलों से पहले जकात का मामला है, जकात अदा करो। 32 हजार रुपए पर जकात है, तुम 5 लाख रुपए डकार करके और जेब में रख करके कह रहे हो कि हम पर जकात का वाजिब होगी, ये उसी वक्त समझ में आएगा जब अल्लाह का अजाब कब्र में नाजिल होगा। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि कुरान में भी इसका जिक्र है, जो लोग ज़कात नहीं देते उनके मालों को जो है एक धात की शक्ल में पिघलाया जाएगा और उनके दाएं और बाएं पहलुओं को उनसे सेका जाएगा।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज जगह यह इरशाद है कि माल को अजदहा बनाया जाएगा, अजदहा बनाया जाएगा, काला नाग बनाया जाएगा, उसके बाद उसके गले में लिपटेगा और वो नाग उस पर अपना फना मारेगा और जहर उसके अंदर उगल देगा। जब एक फना मारेगा तो इंसान 70 गज जमीन में घुस जाएगा। आप अपने माल को लिए हुए हैं, बैंक में माल रखा हुआ है, आप मर गए, उसके बाद वारिस इस्तेमाल करेंगे, आपके किसी काम का नहीं। इससे बेहतर है भाई, वक्त आ रहा है, ज्यादा सख्ती मत दिखाओ, अपने जकात का हिसाब लगाओ। बहुत सारे लोग कहते हैं साहब हमने हम तो ज्यादा ही निकाल देते हैं। जो ये कह रहे हैं वो अक्सर और बेशतर झूठे होते हैं। हम तो जकात का मामला ये है ही नहीं कि आप बगैर कुछ समझे हुए, बगैर कुछ लिखे हुए आप अदा कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कानून आप जानते हैं, आमिलीन वल आमिलीन अलैहा, कुरान में है नहीं है, वल आमिलीन अलैहा, अल्लाह ने मुतय्यन किया कोई भी जकात का हिसाब अपने हाथ से नहीं लिखेगा। उस दौर में फरमाया हमारी तरफ से आदमी आएगा, तुम्हारा दिल चोर हो सकता है, तुम्हारा दिल और शैतान धोखा दे सकता है, भाई इसे नहीं लगा रहे, अब की बार इसे लगा ले बस हिसाब में, उसे छोड़ने लड़की की शादी में काम में आएगा, दिखा सकता है शैतान। अल्लाह ने अलग से मुतय्यन किए आमिलीन और कहा कि हिसाब जो वो लगाएंगे वो सही होगा। लिहाजा अगर आपने हिसाब नहीं लगाया तो कुरान की मुखालफत की, एक एक रुपए का हिसाब लगाओ, उसके बाद चाहे 10 रुपए आपके जकात के निकले या 10,000 निकले या 10 करोड़ निकले, वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक है, वो आप पर कर्ज है, वो आपके लिए जहन्नम का रास्ता खोल सकता है। इसलिए जितनी जल्दी हो सके साल में एक दिन मुतय्यन कर ले कि पूरे साल का हिसाब हम 9 तारीख या 9 जनवरी को लगाएंगे, उस दिन आप सारा माल इकट्ठा करके आप जकात का हिसाब लगाएं। नहीं समझ में आ रहा, आलिम साहब को बुला लें, सबसे आसान तरीका है। लेकिन आप ये छोड़े नहीं। अल्लाह फरमाता है वमिन अल आराबी, और गांव वालों में एक बुरी बात यह है कि मन यत्तखिदु मा युनफिकु मगरमा, कि जो वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं किसी के कहने से तो वो उसे तावान समझते हैं, बोझ समझते हैं। मान लीजिए 4 आदमियों में बैठे, भाई तुम क्या लगवा रहे हो साहब, वो सबील लगा दें, जोश में आकर के कह दिया, या किसी ने के द प्रेशर डाला, भाई तुम भी कुछ लगा दो, बोले चलो साहब 10,000 रुपये मेरी तरफ से ले लीजिए। हालांकि साहिबे माल है लेकिन घर में जाकर के रो रहा है, क्या कह दिया मैंने, हाय 10,000 रुपये, हाय 10,000 रुपये, ये नारे लगा रहा है घर जाकर के। अल्लाह उस सख्त तबीयत को गिना रहा है जिसने अल्लाह के रास्ते में तवक्कुफ किया, मेरा माल सही जगह नहीं लग रहा है, मेरे माल से मुझे फायदा नहीं हो रहा है, अल्लाह फरमाता है ये अपने ऊपर बोझ समझ रहा है जकात को, सदकात नाफिला को, और ये लोग अल्लाह को पसंद नहीं है। वह तरबसु बिकुम उद्दवाइर, और ये लोग इंतजार करते हैं कि कोई आसमान से आफत आ जाए, सब माल खत्म हो जाए, ये जितने भी मुझसे फोर्स करने वाले हैं मस्जिद में लगाओ, मदरसे में लगाओ, गरीबों को दो, बेवाओं को दो, ये सब खत्म हो जाए, ना ये रहेंगे, ना मुझसे कोई कहेगा, ना मेरा माल खर्च होगा, ना रहेगा मांस और ना बजेगी बांसुरी। यानी उन लोगों को बद्दुआ देता है जो ये कहते हैं मस्जिद मदरसों में खर्च कर दो। अल्लाह फरमाता है अलैकुम दाइरतुस्सौ, तुम्हारे ऊपर ही अल्लाह का अजाब आएगा और बुरा बुरी आफतें और मुसीबतें आएंगी। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला खूब सुनने वाला और जानने वाला है। तुम जकात हो या सदकात हो या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद का मामला हो, जो भी मामला है, पैसे खर्च करने का हो, जान खर्च करने का हो, वक्त खर्च करने का हो, अगर तुम धोखा दोगे किसी को तो अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि वो अलीम भी है, जानता है सब कुछ जो तुम कर रहे हो, और समीउ भी है, जो तुम यहां बातें कर रहे हो वो भी सुन रहा है, और जो घर में बीवी के साथ कोने में बैठ करके बातें कर रहे हो वो भी सुनता है। अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह की जात पर मुकम्मल यकीन नसीब फरमाए, निफाक से हम सब की हिफाजत फरमाए। दुआ कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलात वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही व ज़ुर्रियातिही अजमईन। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ख़ताओं को माफ़ फरमा, ए अल्लाह कुरान को समझने की तौफीक नसीब फरमा, ए अल्लाह मुनाफ़क़त से हम सब की हिफाजत फरमा, कुफ्र से हिफाजत फरमा, ए अल्लाह आखिरी और एतबार सिर्फ़ और सिर्फ़ ख़ात्मे का होता है, ए अल्लाह ख़ात्मे के वक्त में ज़बान पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जारी फरमा देना, ए अल्लाह ईमान के साथ
خاتمہ نصیب فرما، اے اللہ سوء خاتمہ سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ اپنے فضل کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ جو لوگ مدینۃ المنورہ میں خدمتیں کر رہے ہیں اے اللہ ان کی خدمتوں کو قبول فرما، اے اللہ جو لوگ حج اور عمرے کی طلب رکھتے ہیں اور راستے نہیں کھل پا رہے ہیں اے اللہ ہمارے لیے راستوں کو ہموار فرما دے، اے اللہ وہاں جانے کے لیے ہمارے راستے ہموار فرما دے، اے اللہ مکہ المکرمہ، مدینۃ المنورہ بار بار جانا اور حج اور مقبول عمرے کے لیے اللہ ہمیں قبول فرما لے، اے اللہ جو بھی دین کے لیے ضرورتیں ہیں اے اللہ ان میں ہمارے جان مال، اے اللہ ہمارا تمام تر سرمایہ اے اللہ قبول فرما لیجئے، اے اللہ قبول فرما لیجئے، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ سختی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ سوء خاتمہ سے حفاظت فرما، اے اللہ ایسی تمام عادتوں سے حفاظت فرما جس سے تو اور تیرا نبی ناراض ہوتا ہے، اے اللہ وہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما جس سے تو اور تیرا نبی راضی ہوتا ہے، اے اللہ یہ جوان تیری مجلس میں آئے ہیں قرآن سننے آئے ہیں اے اللہ ان کی آمد کو قبول فرما لے، اے اللہ ان کے دلوں کے اندر قرآن کو منور فرما دے اور مزین فرما دے، اے اللہ جو لوگ اپنے گھر کو چھوڑ کر کے یہاں دین سیکھنے آئے ہیں جماعت کی شکل میں آئے ہیں اے اللہ ان کے آنے کو بھی قبول فرما لے، اے اللہ ان کے آنے کو بھی قبول فرما لے، اے اللہ ان کی برکت سے ہماری اس بستی کے اندر اے اللہ دین کی روشنیاں اور دین کی شمع جلا دیجئے، اے اللہ یہاں دین کی دائی اور شہدائی پیدا فرما، ان دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و فعل میں قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وازواجه وذرياته اجمعين، امين برحمتك يا رب.